चेयरमैन साहब नागभूषण साहब वाइस चेयरमैन भरमंसूर भाई सामने रखो सामने रखो श्रीमान जी हेलो बिलवर्ड एमएलए एक्स एमएलए साहब एंड एमएलसी ऑफ जेटीआर जीवन रेडी साहब इज कमिंग तो जब से जो हमारा इंतजार था वो खत्म हो चुका है

Also, there in the really hot climate, also there. So, rainy seasons when the rain will fall, we don't know. After this dash program, the plantation program is also there. So, we should uh, respected all the persons who they are there upon the DICE and uh, what comes <laughs>

मैडम आज आई पी एस स्कूल के तरफ से जो पौधों को मट्टी के अंदर लगाने के जो ये प्रोग्राम रखा है और इसके वास्ते आज जो यहाँ पर अपना इम्पोर्टेंट गेस्ट यहाँ पर आ चुके हैं वो एम जीवन रेड्डी और माजी चेयरमैन गिरनाग बुश्नम और मंसूर भाई और दुर्गया दुर्गैया जी और भारी भाई और कमल भाई और हज़र भाई और जो भी यहाँ के बड़े लोग हैं अपने भाइयों को सबको एक ही बात बोलना चाहती हूँ सबको शुक्रिया और धन्यवाद बोलना चाहती हूँ मैं और नमस्कार भी बोलना चाहती हूँ और उसके बाद ये जो है दुनिया में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है वो इसलिए कि अब कोई पौधे नहीं बचे कोई जंगल नहीं बचा इसलिए और आज के बाद एक एक बच्चा आगे आके दो तीन पौधे लगाएंगे वो बड़े होकर झाड़ बनेंगे वो झाड़ बन के अपने को चाव देंगे अपने को हवा देगी अपने को ऑक्सीजन देगी बहुत कुछ देगी वो जैसे हमारे माता पिता जैसे देते हैं अपने को सब कुछ अपने झाड़ भी वैसे ही है देते हैं अपने को आप लोग जरा समझिए अपने मम्मी पापा को बोलिए अपने आजू बाजू वाले को बोलिए कि हम लोग पेड़ लगाएंगे ज़रूर वो बढ़ के हमको सब कुछ देंगे करके सारे बच्चे सुनिए ज़रूर अपने आगे फ्यूचर के जनरेशन आप बच्चे लोग हो तो आप लोग को ये ज़रूरी चाहिए अभी तो पानी मतलब क्या बोलते खरीद के पी रहे आगे जाकर ना ऑक्सीजन को ना खरीदे तो आप लोग पूरे समझिए कि एक को सारे, सर बच क्या बोलते सारे बच्चे बाहर आके सब पौधे लगाए और अपने। आई पी एस करस्पांडेंट और उसके जिम्मेदार मुबारकबाद पेश करता हूँ मुकामी मुंसिपल चेयरपर्सन अडवाला ज्योति लक्ष्मण से का सबका गुजारिश है आप मादरी जबान को जितने भी अहम दो दादरी जबान के साथ ही साथ अंग्रेजी की भी जरूरत है, समझना चाहिए आने का रखना तो भी एक हुकूमत से होने की नहीं है ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी है हुकूमत तो करना ही पड़ता पर सिर्फ हुकूमत ही करना बोले तो ना होने की चीज़ है हुकूमत के साथ ही साथ सोशल ऑर्गेनाइजेशन भी करना रेस्पॉन्सिबल समझना था कि एक दिन की काम नहीं है अपन, हम बच्चे जब से जब से पौधे रखते हुए आ रहे हैं हम बच्चे है सब जब से पौधे रखते हुए आ रहे अभी भी रखते चल रही है ये हमेशा चलना चाहिए ये अब समझो तेलंगाना रियासत में चार करोड़ आवाम है साहब हर साल चार करोड़ रखना साहब चार करोड़ पौधे रखिए तो उसमें आधा बचे तो भी दो करोड़ तो बच जाता समझो जगी चाल महा म्यूनसिपल चेयरपर्सन उनकी टीम है म्यूनसिपल कौनस सब मैं जगचाल म्यूनसिपल रेल जनाब अंदर రెండు లక్షలు ప్రతి పౌరుడు తప్ప కూడా పెట్టాలి చిన్న పెద్ద ఎవరైనా కానీ అండి ప్రతి పౌరుడు ఉందో ఒక చెట్టు పెట్టడం ఆ చెట్టును పోషించడం కూడా అని చెప్పంటున్నా చెట్టును పెట్టడం ఎంత ప్రధానమో పోషించడం కూడా అంతే ప్రధానం ఏమైనా పెట్టుడు పని అయిపోయింది ఏమన్నా బాధ్యత తీరిపోయిందని చెప్పి అనుకోండి టెప్పిట్టుకు లాభం లేదు కాబట్టి ప్రతి పౌరుడు ఏదైతుందో చెట్టును నాటడం ఎంత ప్రధానంగా భావిస్తామో దాన్ని పోషించడం కూడా అంతే ప్రధానంగా భావించాలని చెప్పంటున్నాను ఇక్కడ జగిత్యాల మున్సిపాలిటీ मतलब तेलंगाना राष्ट्र में आदर्श पंजा आज के जो आईपीएस स्कूल की जानिब से जो ईदगेह के अंदर झाड़ा लगाने की जो जिम्मेदारी लेते हुए जो झाड़ लगाने का आज प्रोग्राम में प्रोग्राम जो रखे हुए है उसको मेहमान खसूस हमारे हरदिल अजीज़ अली जनाब एम एल जीवन